आज मेरा टॉपिक है स्टे एट होम। किस तरह से हम लोग घर में रहकर कोरोना वायरस को हरा सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जिसमें एक बर्ड रहेगा, वो भी अपना घर में बच्चों लोग के साथ रहेंगे। ये फेस के लिए हो गया, ये बॉडी, और नीचे यहाँ जो छोड़े हैं यहाँ से डाली आएगा, इसलिए इसको छोड़ दिए थोड़ा। बॉडी के नीचे का पार्ट, ये टेल हो गया। स्केच करते समय जितना लाइट स्केच कीजिएगा उतना ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि अगर गलती हो भी जाए तो इरेज नहीं भी कीजिएगा तो भी चलेगा। ऐसा नहीं कि मेरा से गलती नहीं होता है, मेरा से भी गलती होता है, तो कोई जगह में बिना इरेज किए चल जाता है। इसलिए जितना लाइट हो सके स्केच कीजिएगा। ये घोंसला के लिए, जिसमें बेबी बर्ड रहेंगे नेक्स्ट, और उसमें 3 बेबी बर्ड बनाएंगे। ये डाली मेरा यहाँ तक आ जाएगा बस। स्केच इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, बस इतना ही करना है स्केच। अब बॉडी के अंदर से जो था डाली वो इरेज कर दिए। कलर स्टार्ट करते हैं स्काई ब्लू से। बैकग्राउंड को कलरफुल करने वाले हैं, इसीलिए बहुत सारा कलर का मिक्सिंग करेंगे, तो आप लोग ध्यान से देखिएगा। स्काई ब्लू के बाद येलो, ये 2 येलो और स्काई ब्लू के बीच में गैप रखिएगा, थोड़ा ओवरलैप नहीं कीजिएगा। टोटल कलर करने के बाद उसमें मिक्सिंग करेंगे पेपर के हेल्प से, वो भी दिखाएंगे कैसे मिक्सिंग होगा। चलिए आगे एक बार कलर सब जगह भर लेते हैं। ये लाइट ग्रीन येलो के ऊपर में, और जो स्काई ब्लू के पास जगह छोड़े हुए थे वहाँ पे छोड़ के ही रखेंगे। यहाँ फिर से स्काई ब्लू, ये सारा कलर क्रेयॉन्स का यूज़ कर रहे हैं, जो ऑयल पेस्टल बोल सकते हैं, वैक्स कलर, कैमल का, डोम्स का मार्केट में तो उपलब्ध है। ये इस लाइट पिंक कलर, इसका नीचे में भी लाइट पिंक करते हैं। उसका नीचे में फिर से थोड़ा छोड़ देंगे। इसमें भी लाइट पिंक, नीचे छूट जाएगा थोड़ा सा। और जो जगह को छोड़े हैं उसमें भी येलो करेंगे, और येलो के ऊपर थोड़ा लाइट ग्रीन। इसमें देखा जाए तो सबसे ज़्यादा पिंक और येलो ग्रीन का यूज़ हुआ है। येलो, लाइट येलो के ऊपर में लाइट ग्रीन। ये रोज़ पिंक है, उसके ऊपर वायलेट कलर, रोज़ पिंक के ऊपर। अब तक इसमें 3 स्टेप कर चुके हैं, इसमें 2 स्टेप येलो, उसके ऊपर लाइट ग्रीन। ये दोनों के बीच में वाइट से मिक्सिंग कर देंगे। इस तरह से
यहाँ भी मिक्सिंग हो जाएगा। अब देखिए पेपर के हेल्प से घस घस कर इसको प्लेन कर देंगे इस तरह से। जिस तरह से इरेज करते हैं उसी तरह से पेपर को चलाना है। ये समझिए इरेज़र है और आप इरेज कर रहे हैं। अगर कलर रह जाता है तो उसको स्क्रैपिंग टूल से हटा देंगे। जैसे यहाँ पे थोड़ा जम गया था कलर, कलर के साथ जो मिलता है स्क्रैपिंग टूल उससे हटा देंगे। और फिर से थोड़ा लाइट वॉयलेट कलर कर दिए, उसके बाद पेपर से मिक्सिंग किए। ये डार्क ग्रीन से लीफ का शेप करके और फिर डार्क ग्रीन से ही कलर भरना है। बैकग्राउंड करने के बाद लीफ से भरना है बट का आसपास का जगह में डार्क ग्रीन, ये प्रूशियन ब्लू और डार्क ग्रीन और कोई ऑरेंज और रेड से भी लीफ को करेंगे। ये सारा लीफ डार्क ग्रीन से आउटलाइन करने के बाद भर चुके हैं। ये ऑरेंज एक ही पत्ता में ऑरेंज करेंगे और एक साइड रेड कर देंगे तो उससे अच्छा लगेगा। ये प्रूशियन ब्लू चलाएं और ये फिर डार्क ग्रीन। प्रूशियन ब्लू से थोड़ा ऊपर की तरफ ले जाएंगे लीफ को भरते भरते। ब्लैक से लीफ का आउटलाइन कर देंगे। जो लीफ सब नज़र नहीं आ रहा था, उसका शेप नज़र नहीं आ रहा था, इसीलिए ब्लैक कलर से आउटलाइन कर देंगे लीफ का। डाली में पहले येलो किए, उसका नीचे में फिर ओकर करेंगे। ये ओकर कलर है। ब्राउन का जो लाइट कलर होता है उसी को ओकर बोलेंगे। फिर ब्राउन चलाएंगे डाली में, पर उससे पहले बर्ड को कर लेते हैं। सारा बर्ड में येलो करेंगे। उसके ऊपर डीप येलो, डीप येलो के बाद फिर थोड़ा ऑरेंज करेंगे।
उसके बाद ये ओकर कलर करेंगे उसका पंख के लिए, पीछे जो उसका वेदर। और ये टेल के लिए उसके बाद डार्क ब्राउन करेंगे। उसके बाद डीप येलो किए थे ना, उसके ऊपर फिर ये रेड हल्का हल्का चलाएंगे। रेड को जितना लाइट हैंड से चलाएंगे उतना अच्छा होगा, क्योंकि चलाते हुए इसको एक साइड जिधर फेदर्स है उधर डार्क करते हुए बॉडी की तरफ लाइट करना है। डाली में ब्राउन, डार्क ब्राउन से नीचे शेड देंगे डाली में। यहाँ पर भी ब्राउन से, उसके बाद यहाँ नीचे भी डार्क ब्राउन से डाली बनाएंगे। उसके बाद यहाँ नेक्स्ट के लिए ब्राउन कलर यूज़ कर रहे हैं, डार्क ब्राउन। नेक्स्ट का कलर लगभग जो टोकरी होता है बास्केट उसके जैसा ही करेंगे। ये ब्लैक से थोड़ा ब्राउन के ऊपर टचअप देंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का, कि ऊपर ब्राइट दिख रहा है और नीचे उसका शेडो डाली का। और उसका फेदर में भी ब्लैक कलर से शेड डालेंगे। जहाँ जहाँ शेडो होना चाहिए वहाँ पे ब्लैक चलाएं। और उसका नेक्स्ट का कलर में थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ कि किस तरह का कलर उसमें डालें कि देखने में लगे कि नेक्स्ट है, क्योंकि तिनका छोटा छोटा तिनका का रहता है नेक्स्ट, तो इसलिए उसमें ब्राउन, फिर अभी ब्लैक यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद फिर उसके ऊपर ऑकर कलर यूज़ करेंगे थोड़ा, और डार्क ग्रीन करते हैं। अभी टेल में भी ब्लैक का यूज़ करें। ब्लैक का टचअप देने से डार्कनेस देखने को मिलता है।
याद रखिए कि ब्लैक कलर लास्ट में करना है, मतलब ब्लैक के ऊपर आपको कोई और कलर नहीं चलाना है। अगर चलाएंगे भी तो सावधानी से, क्योंकि ब्लैक इधर उधर हो जाने से फिर वो पार्ट पूरा गंदा हो जाएगा। ये बिग के लिए पहले रेड किए, उसके ऊपर येलो। डालिए, इधर भी थोड़ा दिखा देते हैं, और भी कहीं कहीं आप डाल सकते हैं छोटा छोटा, जो ब्रांच सब दिखता है वो सब डाल देने से और भी अच्छा लुक आएगा। नेक्स्ट में थोड़ा रेड का भी टच दिए, उसके बाद येलो से ब्राइट कलर के लिए येलो कलर यूज़ किए। यहाँ भी थोड़ा ब्रांचेस होनी चाहिए। छोटी छोटी ब्रांच और ऑरेंज, जहाँ जहाँ लीफ था उसका हाफ पार्ट में रेड कर देने से और भी अच्छा लुक आएगा। बेबी बर्ड के लिए येलो कलर यूज़ कर रहे हैं, लेमन येलो, और उसका बीक के लिए रेड कलर यूज़ करेंगे। उसके बाद पेंसिल से आउटलाइन कर देंगे बेबी बर्ड में। ये